हेलो किड्स, वेलकम टू किड्स एजुकेशन। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कुछ पक्षियों के नाम, साथ में हम जानेंगे उनकी आवाजें यानी कि साउंड्स। तो बच्चों, यह है मोर यानी कि पिकॉक, और यह कैसे बोलता है तो चलिए जानते हैं। तो बच्चों, हमने सुना कि मोर कैसे बोलता है। अब यह क्या है? यह है कौवा यानी कि क्रो। बच्चों, यह कैसे बोलता है तो चलिए इसको भी जानते हैं। तो देखा जा बच्चों, आपने सुना कौवा कैसे बोलता है? कां कां। यह है तोता यानी कि पैरोट। तो चलिए इसको भी सुनते हैं। अच्छा लगा ना बच्चों? तोता मीठा बोलता है ना। और यह क्या है? यह है स्प्रो। स्प्रो यानी कि गौरैया। तो चलिए इसको भी देखते हैं कि यह कैसे बोलती है। बच्चों, यह भी काफी अच्छा बोलती है। और यह क्या है? पिजन, कबूतर। बच्चों, आपने सुना है कबूतर कैसे बोलता है? नहीं, तो चलिए इसकी भी आवाज सुनते हैं। यह क्या है? यह है ईगल यानी कि चील। बच्चों, आपने कभी सुना है चील को बोलते हुए? नहीं, तो चलिए इसको भी सुनते हैं। बच्चों, इसकी आवाज आपको कैसी लगी? बहुत खतरनाक है ना। और यह क्या है? यह है बुलबुल यानी कि बुलबुल। तो हमने सुना है बुलबुल काफी अच्छा बोलती है। तो चलिए इसकी भी आवाज सुनते हैं। है ना बच्चों, बोलती है ना मीठा। तो यह क्या है? डक। बच्चों, बत्तख की आवाज सुनी है आपने? नहीं, तो चलिए सुनते हैं इसकी भी आवाज कि यह कैसा बोलती है। और यह क्या है? हैन यानी कि मुर्गी। तो चलिए इसकी भी आवाज सुनते हैं कि यह कैसे बोलती है। काफी अच्छा बोलती है। और यह क्या है? आउल यानी कि उल्लू। तो बच्चों, चलिए इसकी भी आवाज सुन लेते हैं। यह भी अच्छा बोलती है। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो हम आपके लिए ऐसी ही और पक्षियों के साथ और उनकी मीठी मीठी आवाज के साथ अगली वीडियो में जरूर मिलेंगे। तब तक के लिए आप हमारी वीडियो का इंतजार कीजिए और साथ ही साथ आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। साथ ही साथ बेल आइकन बटन प्रेस करना ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाए। तो बच्चों, अब हम चलते हैं आपके लिए नई वीडियो लाने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।